हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब? आज उम्मीद करता हूँ आप सब अच्छे होंगे। मेरे वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए प्लीज़। ये बहुत मेहनत लगती है वीडियो बनाने में। देखिए कीचड़ में गाड़ी लग गया है। चलिए अब चलते हैं वीडियो पर। उससे पहले आप एक लाइक और सब्सक्राइब प्लीज़ कर दीजिए। बहुत मेहनत लगती है बनाने में, इसलिए एक लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलिए। चलिए वीडियो देखते हैं। कितने देखिए हमारा डांस वीडियो है। देखिए कैसे चल रहा है हमारा भी है। देखिए कैसे ये भी गया। हाँ देखिए इसको भी गया थोड़ा डाउन, देखिए ऊपर गया थोड़ा। ये देखिए इसे भी गया। चलिए अब चलते हैं रिपेयरिंग कराने। हमारा अगला जो है वो फूट गया है, उसमें छेद हो चुका है, इसलिए हम चलते हैं रिपेयरिंग कराएं। तो आप भी देखिएगा। अब चलते हैं रिपेयरिंग कराने। देखिए गैस कैसे मेरे टूट गया, बहुत खतरनाक टूटा है। अब इसको रिपेयरिंग करेंगे तो टाइम लगेगा भाई। अब देखिएगा कैसे रिपेयरिंग हो रहा है, देखिएगा। चलिए लगानी है, उसके बाद वायरिंग करेंगे। देखिए पहले वायरिंग बिल्डिंग करते रहे हैं, जो बहुत मजबूत बनाएंगे फिर से। और इसके बाद देखेंगे जो फिर इसके बाद करेंगे। देखिए इसे साफ करेंगे जब पहले का तरह होगा। देखिए बहुत भी अच्छा लग रहा है। चलिए अब दूसरे गाड़ी में चलते हैं। अब इस गाड़ी को तुरंत तैयार कर ले, फिर इससे काम करेंगे। तब तक आप इंतज़ार कीजिए। देखिए अब इसको हम पूरा जोड़ लें और उसके बाद फिर चलेंगे, इससे भी कुछ काम करेंगे, अब वो भी और अच्छा रहेगा। अब चलिए यहाँ से भी चलते हैं। ये भी तैयार हो गया। अब चलते हैं, कलर चेंज कर ले थोड़ा। एक कलर बहुत अच्छा लग रहा है। हाँ ये बहुत अच्छा है, इसको सिलेक्ट कर लिए। इसको भी ये अच्छा है, ये भी अच्छा है, इसको सिलेक्ट कर लिए। अब चलिए अच्छा है, चलते हैं यार। अब हम आ चुके हैं, चलते हैं। देखिए अब चल रहे हैं, ये बहुत अच्छा है, हमको लग रहा है। अब बैकग्राउंड भी देख सकते हैं कितना अच्छा है, उससे भी पावरफुल है, देख सकते हैं आप। ये देखिए कैसे तैयार कर रहा है ऊपर चीज। ये देखिए कैसे कर रहा है, ये उससे ज़्यादा पावरफुल है, देख सकते हैं आप। ये देखिए फिर ऊपर गया, बहुत अच्छा लग रहा है मेरे को। तो आप सबकी उम्मीद करते हैं अच्छा लग रहा हूँ। देखिए देख सकते हैं कितना, और देखिए कैसे तोड़ रहा है। आप देख सकते हैं कितनी अच्छा तोड़ाई कर रहा है। देखिए कीचड़ में फंस रहा है, देखिए कितनी अच्छा तोड़ाई कर रहा है, आप देख सकते हैं। चलते हैं, ये देखिए मेरा दूसरा वीडियो इसके साइड में उगेगा, अभी वीडियो खत्म होगा वो देखिए। वो और भी अच्छा है, इससे बहुत दुगना जो कहते हैं वो अच्छा है। और मेरे चैनल से जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब प्लीज़ कर लीजिए।